स्वागतम शत स्वागतम शुभ स्वागतम शत स्वागतम शुभ स्वागतम का मिलता कहीं ना अंत है आज तो अपने हर्ष का मिलता कहीं ना अंत है आगमन से आपके आनंद ही आनंद है आगमन से आपके आनंद ही आनंद है शुभ स्वागतम सजता मूरत से और अंबर जैसे तारों से भारत माँ का सजा है आंगन परम पिता के प्यारों से मंदिर सजता मूरत से और अंबर जैसे तारों से भारत माँ का सजा है आंगन स्वागत और सत्कार का मौसम स्वागत और सत्कार का मौसम महका चिर बसंत है आगमन से आपके आनंद ही आनंद है शुभ स्वागतम शत स्वागतम शुभ स्वागतम शत स्वागतम आशाओं के दीप जले हैं विश्वासों में हिले मिले सुमन सफलता के खिलेंगे साथ हमारे आप चले नया नहीं ये बहुत पुराना नया नहीं ये बहुत पुराना अपनों का संबंध है आगमन से आनंद ही आनंद है शुभ स्वागतम Even those who don't understand Hindi would have understood one word that was coming up in the lyrics of the song, Swagatam. You understood that? Welcome. And so a big, big welcome to Dadi from everyone's heart. Yes.
It's Daddy's home. It's Daddy's creation. And so Daddy made this home for Baba and for all of us. So this is why Daddy's asking, how come you're welcoming me? I'm back home again. But yes, I ask myself the question, why has Daddy come to London again? Well, first and foremost, it's Daddy's home. And so Daddy's come home. Madhubana is our home too, but London is definitely Daddy's creation and Daddy's home. But also, he doesn't like this word, my creation, mistake. Don't say my creation. So seeing the creation, that is remembering the creator, seeing the beauty of the creation, you know who the creator is. But I want to say that yesterday when I was reading the Murali, and Baba spoke about every thought, every word being the embodiment of the Father, and every thought and every word being such as to reveal the Father, I think that he's been demonstrating that to us for many, many years. But this time, I think that his journey across the oceans has demonstrated that it's possible. I don't think you've got your headphones on, but so I'll just translate the sentence that he spoke, that he's saying that it's Hansaben's thought that has brought Daddy here. And that he's saying that Hansa is very clever even in convincing God. Or, translation started? No? Okay, okay, I'll finish very quickly because that is inspired. Nadi's saying she wants to share many things with everyone. But just one thing and I'll finish. We are seeing the demonstration of what it is to be a conqueror of matter, a conqueror of limits, even a conqueror of time. And so thank you, Daddy. And Hansaben, a big, big thank you for bringing Daddy here. I'm going to hand over. I'm going to hand over to Margaret to continue with the program. I can't see Ketan. I haven't forgotten Ketan, but I can't see him anywhere. So it's my great pleasure and honour to be up here on behalf of the whole of the London class to welcome Daddy back to her home. And this morning when Daddy arrived, I really noticed she had such a twinkle in her eye, but there was not one sign of tiredness on her face. It was quite, I was really observing, I was really checking out, and there wasn't like even one feeling of that coming from Daddy. She was just so keen to give everyone drishti and make that connection with everyone. Very beautiful. And then we had a little gathering in the seminar room, and
And Hansaben was sharing how, you know, it's almost like the salty water she had to cross to get Daddy here. And at that point, I thought to myself, if it's taken that soul so much energy and faith and courage to get Daddy here for us, and also Daddy to herself to come here, you know, that puts quite a lot of responsibility on us to make sure that we use the time Daddy has with us really in a profound way to bring great changes in ourselves. I think it struck me more than ever before. And so, you know, we've got a few weeks with Daddy's energy around to help us. So I've already made my 21-day plan. I'm not going to tell you because it's private, but I, you know, they say it's 21 days to change a habit. Well, I've got a bit of a list. So I thought while Daddy's here, I can and really can work on some things. And the last thing I wanted to share about Daddy is recently I was in Madaban. Recently I was in Madaban. Hansaben was there as well. And Daddy tried to give me this huge angel. It was like this ceramic thing that was about this high. And it was, you know, Daddy's love that wanted to give me this angel. But I really felt at that time, but Daddy, I've got to become the angel. You know, it's one thing having a model, but that's the time now, is we've all got to become the angels. And it really, really struck me. You know, as you say it, it's kind of like you've put it out there and then you've got to do it. So we have a little program here. So I'd like to first invite Sangeetha and Aishwarya, and I've been practicing how to say that, Aishwarya, to come and do a dance. I think they're ready in the wings. Oh, shit.
Mother and daughter. Yes, thank you very much for that beautiful dance. And this is a mother and daughter dancing together. And they make it look really easy, don't they? But we know that it's a lot of coordination there. It was very beautiful. Where's she gone? No. When I first saw them dance together, I thought they were sisters. Just one sentence of the song so you know the context of all this. It's a song of the goddess, the one who's riding a lion, the one who chases away all evil. So. Thank you. So now we have a group that's going to sing a song led by Sister Josie. Enchanté. This is a special song you can sing together, okay, to Daddy. Chalte, chalte. Chalte, chalte. Chalte, chalte. Yun hi koi mili gaya tha. Yun hi koi mili gaya tha. सरे राह चलते चलते सरे राह चलते चलते वही तम के रह गई है वही तम के रह गई है मेरी रात ढलते ढलते मेरी रात ढलते ढलते जो कहीं गई ना मुझसे वो जमाना कह रहा है वो जमाना कह रहा है के फसाना बन गई है के फसाना बन गई है मेरी बात चलते चलते ये चिराग बुझ रहे हैं ये चिराग बुझ रहे हैं मेरे साथ चलते चलते मेरे साथ चलते चलते यूं ही कोई मिल गया था यूं ही कोई मिल गया था सारे राह चलते चलते सारे राह चलते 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 Thank you very much. That was really beautiful.
And now what you've been waiting for, our chance to hear Daddy share. Om Shanti. It's wonderful to be here, and thank you very much for the warm welcome. And like Sister Jayanti was saying, that it's really... Maybe it's coming up in Japanese in her earphones. When we were leaving Madhuban, they asked me to take leave, and there was a question in everyone's mind as to why Daddy was going away for so long. And I had said to everyone, just as it's important for her to be in Madhuban, because it's the unlimited home, and just as it's necessary for her to be there, it's also necessary for her to come here, because Daddy had served here in London for 40 years. And so, just as in Madhuban, people from all over the world come. Here also, people from the East and the West, they all come. And especially those who are not able to come to Madhuban, when they hear that that is coming to London, they come running here. And also, it wasn't just London that she was coming to. She was also going to be touring other two or three places. But most of all, because Daddy had served here, she had created this creation. And so, also, I was seeing how in Madhuban it's different, because I'm just trying to get into words. There are a lot of, here there's lots of business that she has to deal with, and also when she's in Madhuban, she's dealing with the West as well as the East. When Big Daddy was in Madhuban, she only dealt with the India part, but when Daddy's in Madhuban, she's dealing with the East and the West. And I was seeing how when she comes to the West, also her health gets better. And so it's very important that she comes to this land where she has served for most of the time. Om Shanti. When we were staying in London, it was like just playing on a little stage. And in Madhuban, it's like the unlimited stage where the whole world is watching. Here you can make many mistakes on stage and nobody would notice, little bit. But still, in Madhuban, through all the experiences, you just grow and grow spiritually.
And this is what I have learned since being in Madhuban for the last 4 or 5 years, that really from what the soul was before for the first 2 years, through all the experiences and through all the things that were happening, events, programs, the soul just grew and grew and grew. And so it becomes more and more maturer. And so this is my experience. Here at home, you get away with things. But in Madhuban, you don't. And people actually point out. But still, that doesn't allow you to stop making effort and to move on. And so it's the family that really helps helps us move along. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. पता ना ओम शांति अब को निकला है देखा है सारी ओम शांति कमाल है अभी आरे कैसे समझे मैं इंडिविजुअली हर से बात कर रही हूं हो सकता है ना सारी सभा में है किसी को पसंद करना भले करे पर मेरी भावना ये है हर एक बाबा का बच्चा है सभी एक समान न है न हो सकता है ये हमारी दृष्टिवृत्ति में भेदभाव ना हो जरा भी ना हो थोड़ा भी मैं भी जो भी ड्रामा अनुसार फिर मैं कहेंगे ड्रामा अनुसार कमाल बाबा की है जो मुझ आत्मा को शरीर में क्यों बिठाया है वो जानता है मुझे दिखाता है तो क्यों बैठी हो हर दिन हर सेकंड जो बीती जो कल होगा देखा जाएगा इसलिए बैठी हूं मैं धीरे धीरे बोलेंगी जब मैं कहती हूं ना तो मैं जरा भी देखेंगे देहमान की निशानी नहीं होंगी देह अपमान की निशानी थोड़ी भिन्न भिन्न फीलिंग में ले आती है देह अपमानी की फीलिंग ईश्वरी स्नेह में संपन्न बनाती है मैं चेहरा देख रही हूं सुन रहे हैं ना मैं क्या एक एक से अलग बात कर रही हूं देखो स्वीकार कर रहे हैं दैय मन की स्थिति है मैं बाबा को सहज होता है
सर्वशक्तिमान बाप को सहज होता है। हमको संपन्न बनाना सर्वशक्तियों से है। सर्वशक्तिमान वो एक उस एक के शक्ति से कोई भी शक्ति कमी न हो हमारे अंदर, ऐसा बना रहा है। वो है संगम जो समय। कल अहमदाबाद में बड़ी जो बिल्डिंग चंद्रिका बहन ने महादेव नगर बनाई है, नाम ही रखा है संगम तीर्थ स्थान, बराबर नाम रखा है बिल्डिंग ऊपर संगम तीर्थ स्थान। संगम पर बैठे है, यात्रा पर है, तैयारी नहीं कर रहे जा रहे की, यात्रा पर है ना, आगे जान जा रहे हैं वो नजरों में वही है, जो लेके जा रहा है वही नजर में है। यात्रा पर है स्वच्छता सच्चाई, स्वच्छता सच्चाई बाबा के तरफ खींच के ले जा रही है। यहां से उपराम होते जा रहे हैं, यहां मेरा कोई काम नहीं है, बारह घंटा भी नहीं हुआ है यहां आए, फीलिंग ये है। हम सब कोई पीछे तो रह न जावे उसका कोई फिक्र नहीं है, पर ऐसी कोई विधि आत्मा को पार करके खींच लेकर के लेके चले, गुस्सा के पंख जरूर जा रहे पंछी। तो पहले बाबा ने ये पहले ही कहा, देश हुआ बेगाना, किसी ने अपना अनुभव लिखा था, मधुबन बैठे, वो अनुभव मैंने अच्छी तरह से कोई कागज पर लिखवाया, नाम नहीं लिखा किसका अनुभव है, क्या थे क्या बने हैं, क्या थे क्या बने हैं, थे निमित्त मात्र लिखा था, तो एक सेकंड में रियलिटी क्या है। रियलाइज हो ये रॉयल्टी। रोज दादी गुर्जा का मेरे से इतना प्यार हो गया, मेरे इतना सारी उम्र पता है, वो भी अभी इतना है, गहरी रो रान करते रोज, जैसे साथ रहते हैं, सुखम बहुत साथ है, देखती हूं बाबा का रथ है। बचपन से बाबा ने उसको ऐसी पालना दी, बचपन ही लाइफ चलाया है, अभी बचपन का लाइफ है,
उसमें ही उसकी सेवा है। तो मैं वो नहीं बन सकती हूँ, उसका पार्ट बन रहा है। बाबा के सिवा न उसके दिल में है, न मन में कोई है, न कुछ चेहरे में है, न चलन में है, बाबा के सिवा कोई है नहीं, वो है ही नहीं ना। परंतु बाबा नॉलेजफुल है, पावरफुल है, सर्वशक्तिवान है, मुझे तुमको क्या करना है। तभी ओम शांति के बिगर कितना भी कोई कोशिश करे कि मैं तीन बार ओम शांति को नहीं रिस्पान मिलेगा। चिंतन चिंता कोई नहीं है, किसी प्रकार की चिंता का नाम निशान नहीं है। करावनार बाबा है, मैंने क्या करना है। ये सिंपल सिंपल बहुत सिंपल बातें हैं। कभी दादी से रो रहे चलती है, आपके निमित्त रथ से बाबा कौन है सबको अनुभव कराया, और बाबा क्या करता है वो अनुभव मेरे से कराता है। क्या करना है बाबा को, किसी को तो नचाएंगा ना। ये नहीं देखता अभी इसकी आयु भरी हुई है, पता भी नहीं आयु क्या होती है। खांसी वैसे शांत करेंगे तो खांसी को टाइम मिलता है, सोएंगे तो टाइम मिलता है खांसी को, बाकी बोलने के तो टाइम नहीं मिलता। तो मैं कहती हूँ ये बहुत अच्छी आनंद लायक है बात। मैं कौन हूँ, मेरा कौन है, तो सारी लाइफ के अंदर जब से बाबा की बनी, जब से बनी हूँ, पहले भी दुनिया में क्या होता है मोह माया क्या होती पता नहीं था। धन संबंध में कोई क्या होता है, कोई आकर्षण नहीं थी। पर बाप कौन है, मैं कौन, बस ये दो शब्दों की बात है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो प्लीज कभी मूंझो मत, ना आपको देख कोई मूंझे, ये क्या कर मुझे नहीं, ये बड़ा पुण्य कर्म का खाता जमा होगा, मौज में रहो। सदा मौज में रहना, चित्त शांत, मन शांत भी नहीं होगा जब चित्त शांत नहीं हुआ है। कोई प्रकार से मृत्यु नहीं है चित्त में, बुद्धि। मैं क्यों बोल रही हूं, जो भी जिसको अंदर परिवर्तन लाना हो, आज की घड़ी वो है, सोमवार का दिन है। वैसे सोमवार इतना सब फुलहाल हुए, ईश्वरीय आकर्षण खींच के मिलन मनाती है। ये मेरा स्वागत नहीं कर रहे हो, अपने भाग्य का स्वागत कर रहे हो।
कितनी अच्छी बातें हैं वो तब भी अंदर काम करेंगी जो कभी भी ऐसी देहमान वाली बात का संस्कार है उस बेचारी को काम करने नहीं देते है अच्छी बातों को जो वो यूज करते हैं जो संस्कार में बात है ना वो स्वभाव में आ गई है स्वभाव के बस हो जाता है। गीता में भी है जन इसका दोष नहीं है स्वभाव के बस है। मैं एक एक कहेंगे मैं कभी भी मैं नाम नहीं लेती हूँ तुम किसका स्वभाव आना नहीं करो ये भी तुम्हारा स्वभाव हो जाएगा किसका स्वभाव वर्णन करना सोचना ये भी स्वभाव हो जाएगा। संभालो स्वभाव को सो के संभालो ये हार्ट पर वीक है एक सेकंड में हार्ट हो जाता है हील करना मुश्किल है। सबसे नाजुक है हार्ट हेड का भी कंडीशन हार्ट से है। इतनी आज आपको खुशी मेरे को कितनी खुशी मैं खुशी मैं रहना बांटना भगवान ने भाग्य दिया है। कभी भी न खुश होना माना जो दिया है वो वापस ले लेगा चला गया वापस नहीं आएगा फिर। अब भी समय बहुत नाजुक है जितना भगवान भोलानाथ है उतना आजकल साकार मूल्यों में धर्मराज की बातें क्लियर आ रही है। कभी भी ये नहीं समझा ये मूल्य पढ़ी है हमने समर्पण जीवन में ट्रस्टी और विदेही मनाओ समर्पण जीवन किसको समर्पण ईश्वर को हुए है कोई इंसान को नहीं हुए है जिसके दबाव या झुकाव में आ जाए। वंडरफुल ईश्वर है आजकल मैंने कहा है कोई मेरे से बैठ के पूछे ना नरेंद्र मोदी को भी कहा अभी जो चीफ मिनिस्टर बड़ा प्यारा है जब भी देखता है ना इतना निकलवाता है ऐसा देखता है कुछ कुछ शब्द हमारे उसको अच्छे लग गए है भाषण में बोल रहा था पर मीनिंग का उसको पता ही नहीं है शब्दों के समझा तो मैं इस सभा में ये शब्द बोलूंगा ये खुश हो जाएंगे तो मैंने भी फिर बोला आपने ये शब्द बोला उससे परंतु अंदर से इसका मीनिंग क्या है भाई मेरे कभी टाइम दो परंतु भाग्यशाली आप हम हैं हमको और बात के लिए टाइम ही नहीं है। ताली बजाओ ना इसमें कोई टाइम ही नहीं है ना और कोई बात के लिए न सोचने का टाइम है न बोलने का टाइम है टाइम ही नहीं है। बाबा क्या है बाबा क्या करता है सारा दिन क्या करता है नींद भी नहीं करता साकार में नहीं करता था अभी क्या करेगा तभी चाहो बाबा सामने आओ गुम हो जाएंगे शरीर हो जाएंगे बाबा के सामने बैठे यहां जितनी
जैसी बाबा की रुमिया आते में पहले गई डायमंड रूम में हाउस में दो बारी गई तीन बारी गई क्यों गई क्या कमरे में बैठे नहीं कर देख नहीं स्पेशल मिलना जरूरी है नहीं तो हमारी शक्ल मेरी शक्ल को ऐसे देखे मैं उसको देखूं ये तो आदत है तो बाबा को देख फिर देखो बाबा की दृष्टि में फिर बोल में बाबा हमारी अभी कोई कमी कमजोरी को अंदर ही अंदर खत्म करने के लिए स्पेशल बैठे की दृष्टि देगा पर खत्म करना है मुझे ये लगन नहीं है ना मुझे कोई मैं नाम नहीं कोई बहन ने कहा मधुबन में पांडवन में मैंने इशारा दिया था मधुबन में रहते जो अपनी कमी कमजोरी खलास करो का प्रैक्टिकल तुमने कहा मैं बाबा टावर ऑफिस के सामने बैठी थी बैठे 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 देखा अनुभव किया बाबा ने ऐसी शक्ति दी महसूस हुआ ये कमजोरी फिर मेरे पास नहीं होगी किसी ने कहा बाबा के झोपड़ी में जाकर बैठ गई तुमने झोपड़ी की बातें सुनाई है ना बाबा के जगह नहीं थी पर मैं जाकर करके कोई टाइम लेकर के जो अभी जगह खाली थी बैठ गई थी ये चार धाम की जो यात्रा यहां बैठ भी करो यात्रा है ना तबरा पीस में बाबा ने एक वरदान में या मुरली में कहा था तुम टावर बन जाओ सबका ध्यान जाएगा जो भी देश में टावर होगा ऊपर होगा ऊंचा होगा ध्यान जाएगा तो नॉलेज लव पावर प्यूरिटी ऐसे है ना प्यूरिटी लव नॉलेज से पावर है ऊपर रहो प्रमुख से शिवार कोई सुनता है कोई नहीं भी सुनता है देखने से प्योरिटी पीस लव नॉलेज खींचता है अभी समय थोड़ा है समय संकल्प मैं तो आपको ये बताऊं मैं श्वास भी यहां से सोएंगी ना या बदलेंगी ना ये श्वास है ना इससे चलता है संकल्प है संकल्प करने की जरूरत तो नहीं है है नहीं कोई संकल्प पर संकल्प में प्योरिटी पीस लव नॉलेज है संकल्प में हर एक अपने संकल्प को देखे मैं देख रही हूँ सब कौन देख रहा है प्योरिटी पीस लव नॉलेज
तो क्या है अभी नरेंद्र मोदी को मन बुद्धि घड़ी घड़ी कहता था, पर उसको यही आता था, अक्रीनीय था, समझे बेचारा बोले मन बुद्धि से संस्कार में बदलता है, ये बोलने आते। फिर मैंने सभा के बीच में, सब भाई सब आपने मन को अच्छा शांत रखना सिखाया है, बुद्धि को अच्छा, पर संस्कार जो पुराने हैं वो कैसे चेंज होंगे? संस्कारों में पुराने अनेक जन्मों के आधार से पुराने संस्कार है, उसमें इतनी याद पावरफुल हो जो बाबा कोई मूल्य से नहीं है, विक्रम नाश करो, विक्रम नाश हो जाए, विक्रम नाश हो जाए, याद करो सब कुछ भूल, फिर सब कुछ भूल मेरे को याद करो, पर मुझे कोई बात याद आई बाबा याद नहीं है। बड़ा आजकल महीन राज है, जैसे जो महीन बातें अभी लगे ना थोड़ी अलग नोट कराना, बड़े ज्ञान सारा 50 साल से सुना है, अभी ज्ञान बड़ा महीन हो गया है, योग रियल ऐसा है जो अब लगता है राज्य संस्कार बन रहे है, राज्य ही संस्कार है, राज योग से राज्य ही संस्कार है, थोड़ा भी घटिया संस्कार। लगता है ये लेटेस्ट भावना और भाषणा सबको आती, भावना हमारी है, सेवा क्या है राज्य ही, रियलिटी की राज्य से भाषणा में रहना, सबके लिए यज्ञ सेवा भावना पैदा होना, समर्पण हुए तो देखे मन वाणी कर्म श्रेष्ठ है। तो योगी माने विद्यायी और ट्रस्टी बन सकता है, पर मनवाणी कर्म श्रेष्ठ नहीं है। श्रेष्ठ शंकर किसको कहा जाता है? शंकर दो भी नहीं चलेंगे, मेरे विचार कोई माने ये भी ख्याल नहीं आएगा, विचार शब्द होता ही नहीं है, जो होने वाला है वही पर है, संगम का समय है, कराने वाला बाबा है, और संकल्प क्या होगा, करना है बोलो मत, देखो। तो दादी गुजारे जो मुझे लिख करके देती है, तो बाबा को साथी बना करके साखियों करके रहने का वरदान मिला हुआ है तुमको, मैं आपको ये क्यों सुनाती हूँ आपको, बाबा साथी है, मुझे इशारे से चला रहा है, कराने वाला वो है, निमित्त कराने वाली हम है, निमित्त भाव है, तो निमित्त भाव की भी गहराई में जाना, जैसे ब्रह्मा बाबा ने निमित्त बना, उसका दृष्टि युद्ध बोल वाणी प्रैक्टिकल कर्म करके हमारे को हमारे सामने आईने का रूप धारण किया है, उसमें देख करके फिर बाबा ऐसा आईना पावरफुल आईना है,
उसमें देखने से ही हम बदल जाते हैं। ये भी टाइम नहीं गमाने चाहता, बच्चा महसूस करे मेरे में ये करना तो देखो। अच्छा ये विधि बताती हूँ, बड़ी सहज सिद्धि है, परंतु मुख्य बात है सभी अटेंशन से अपने थोड़े संस्कार के वश स्वभाव बनाया हुआ उसको चेंज करने की जब तक लगन नहीं है तब तक परिवर्तन कोई भी बाबा भी चाहे नहीं कर सकता। बाबा चाहता है, बाबा को और कोई इच्छा नहीं है। सारी मुरली में ये है बच्चे ऊंच पद पावे, बच्चे ऊंच पद पावे। बाबा नहीं कहता ये पावे, उसमें फ्रीडम छोड़ा है, तुम्हारे पास कोई जिम्मेवारी नहीं है, सारे यज्ञ की सेवा का जिम्मेवार मैं हूं, इसका जिम्मेवार तुम्हारे पास नहीं है। तुम तो ऊंच पद पाओ ना, ये तेरे ऊपर जिम्मेवारी है, मैं साथ दूंगा। तो सेवा करना सच्चाई निम्रता से करेगा तो सेवा में संयोगी बनेगा बनाएगा। सेवा के बिगर भी नहीं होगा, पर सेवा संयोगी बनना बनाना उसमें मिल स्ने बाबा का संयोगी बनना। अच्छा जी पल्ले ठीक है। तो एक आज मुरली जयंती ने भले मुझे कार में सुनाई, पर मैं जब तक मैं पढ़ू नहीं तो मुझे लगा आज का दिन रह अधूरा, पढ़ा तो सारा। तो कुदरती दादा को पता नहीं मुलियां आठ मुलियां कट्ठी एक सप्ताह के एक ही पेन लगे पड़े थे, तो 28 तारीख को पढ़ा वरदान। तुम अगर बाबा को हां जी कहते हो ना, बाबा भी तुमको सदा हां जी कहता है। हां जी, हां जी कहने का भी एक बहुत अच्छा है फायदा। एक तो बाबा हाजिर है, दूसरा हमारे नेचर में सरलता, सबको संयोगी बनाने में सहयोग लेने में बहुत अच्छा काम करती है। तो मतलब आज जब टाइम हो गया जसून का 8:30 पूरा करना, 4 मिनट और हो गया, लेकिन अभी सार रूप में मेरा ये है आगे चल करके जो होना होगा सो होगा। भाव अर्थ ये है जो आज वंडर तो ये है, यहां बैठो तो सारे विश्व में पहुंच जाता है। ये भी समझो ये किसकी कमाल है, किसकी का कमाल? साइंस वालों की है कमाल, है जो सब ये करने वाले हैं। राजा ही है, ये तो क्या है, यहाँ बैठे क्या कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हो, सुरेश से कर रहे हो क्या कर रहे? कोई कर्म बंधन नहीं, कोई हिसाब किताब नहीं, कोई चिंतन नहीं। ऐसा निश्चिंत रहने का, निश्चित भावी पर अडोल रहने का बाबा से वरदान बहुत काम करता है। तो कहेंगे कौन काम कर, बाबा का वरदान कर रहा है।
the Bhagavatam. कैसे कर रहा है? शांति से सुख शांति प्रेम की दुनिया स्थापन करनी है वो कर रहा है. सुख शांति प्रेम सारी दुनिया में सबका इंतजार है. हम आगे आए हैं, हम इतने यही रहेगा यही रहेगा. अच्छा ये दिखाती अभी पूरा हो गया. अच्छा ओके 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 ओके. कौन कौन आएगा साथ में काटने के लिए? हाँ सुनो सुनो जयंती एक मिनट रहा. जो समझे भी सुनते सुनते मैं बहुत हल्की हो गई, हल्का हो गया, खुशी आ गई है. वो आवे के कारण है. So I think we're going to start with, thank you, Daddy. We're going to start with inviting people whose birthdays in my Mike is banana wali kaun hai. So I'd like to invite up onto the stage those whose birthday is in April. She's having birthday in April, Masmi. Sister Vasanti, come. Please come up. Sister Naina, please come up. Sister Deepthi, please come up. Sister Kusum, please come up. No. Sister Shivani, come up. Come, come. Jenti Ben, you've been... Arundhati, are you here? Come up. Jenti Ben, you're asked to come up on the stage. Aruna Ben from Oxford, please come up. No brothers? No April birthdays? Someone right at the back, please come.
Tonight, if they'd like to come first to the front. Thank you.
मीठे बहन भाई ओम शांति। रिस्पॉन्ड नहीं मिलता है। गुड मॉर्निंग। कुछ प्रॉब्लम रहा ओम शांति कहने में? बाबा कितना बारी मीठे बच्चे कहता है हमें, कितना बारी बाबा को कहते हैं मीठा बाबा। इतनी मेहनत करता है, मूली पढ़ते सुनते कितनी बाबा मेहनत करता है, हमको कैसा बनाने के लिए। जो कोई देखे कहे तुमको ऐसा किसने बनाया, ऐसा बनाता है। और इस पर हम कुछ नहीं कर सकते, बन के दिखाते हैं बाबा को। जो कोई मनुष्य आत्मा नहीं बना सकता है, जैसे कल बोला जैसी तुम आत्मा वैसे मैं भी ऐसे ही आत्मा हूं, कोई फर्क नहीं है। पर कितना बड़ा फर्क है, वो पतित्व को पावन बनाने वाला है। वो हम कभी पतित बनते कभी पावन बनते हैं। कितना पावन बनाता है जो भले बाबा की पूजा पहले मंदिर में होती है, मधुबन में किसी ने मुझे बड़ा अच्छा संदर्भ बुक भेजा था, जो सोमनाथ का मंदिर है ना अपना, वहां जो सेंटर है ना, म्यूजियम है ना,
उनको देख करके कईयों को क्या अनुभव हुआ है। ऐसा बनाया है जो मंदिर में जाने वाले लाखों लोग भी हैं, वहां जाने के बजाय यहां आते हैं, खींचता है। प्रैक्टिकल सोमनाथ का मंदिर किस आधार से बना है, वो सारा अच्छा म्यूजियम है। अभी सोमनाथ की इतनी महिमा अमरनाथ की है, बिल्कुल पारों पर दिखाते हैं। सोमनाथ में जाना सहज है, सागर का किनारा है, बहुत अच्छा। तो हमको क्या करने का है, हमको ऐसा बनाया है जो उनको हीरो जवानों से सजाया हुआ मूर्ति बनाई है, अभी भी हीरे जवान है, भले लूट के ले गए अभी भी है। तो मुरली पढ़ते क्या पढ़ा रहा है, कौन पढ़ा रहा है, एक एक महावाक्य में दिल को लगते हैं। और ये भी प्रेजेंट समय पौने आठ तक है, आठ तक मोरन के तो पौने आठ तक है, आठ तक है पक्का, आठ तक है। टाइम पर एक्यूरेट रहना है ना, तो हमको अंदर से बाबा क्यों निकलता, मैं कहती हूँ बाबा मेरे अंदर से निकलता है, अभी आपके अंदर से कैसे निकलता है, कभी मेरे से रो रहा करो। अभी देखना खांसी नहीं आएंगे, इतनी टेस्ट लेती है बात बात, अच्छा मैं इसकी परवाह नहीं करती हूँ। क्यों बाबा ने ऐसे अलबेला ले लापरवाह नहीं रहना है, पर अगर ऐसी बातों का ख्याल करो ना तो हेल्दी एवर हेल्दी वेल्दी हैप्पी का तो बाबा का सद्दा, तो बाबा का सद्दा भी एक याद रखो। एवर हेल्दी वेल्दी हैप्पी रहो, इसे भगवानों वाच है। बच्चे प्रत जो सबको सुनाए वही सुनाए, कोई नई बात नहीं, परंतु जो सुनाई है ना मुझे अच्छी अच्छी बात लगती है, एक बार अच्छी लगती है। पूछती हूँ कौन सी अच्छी लगती है, ऐसी कोई बात गिनती नहीं कर सकती हूँ। क्यों बाबा कहते हैं याद में ऐसे रहो, सब कुछ भूल याद करो, सब कुछ भूल याद करेंगे ना आखिर वो घड़ी आ जाते नष्टो मोहा,
कहीं भी कोई भी प्रकार के मोह देह संबंधियों में या अपने विचारों में भी मोह, कोई भी प्रकार का मोह दुखदायी है, स्मृति स्वरूप बने नहीं देता है। याद ऐसी हो जो आप सुनते तो होंगे परंतु सन्मुख मिलने का चांस मिलता है तो एक एक बात थोड़ा सब सामने सुना देती हूँ। पहले मनन, मन में मन मना भव, बाबा ने कहा मन मना भव भव वरदान दिया, जैसे भव शब्द है वरदान का, मन मना भव प्रबुद्धि को कहता है मध्याजी भव, लक्ष्य को सामने रखो, लक्ष्य स्वप्न है। आजकल लक्ष्य स्वप्न मिलता है या नहीं, पुराने समय लक्ष्य स्वप्न होता था, स्वप्न है। भले ज्ञान पानी मिलता है मिलता है, सोप के बिगर सफा नहीं होगा। भले ज्ञान सुनेंगे सुनाएंगे, लक्ष्य सोप ज्ञान मिला, लक्ष्य तो पता है इतना साफ, क्या थे क्या बन गए, कितना साफ। अच्छा लगता है मन मना भव है, मन शांत है। प्रैक्टिकली कल मौली में था, आज तमें याद नहीं है, कल के याद। कितना ब्रह्मा बाबा शीतल है, अंग अंग शीतल है, मन मना भव होने से योगी के अंग शीतल है। शीतल शब्द अच्छा है बहुत, शीतला देवी का पूजन है, कोई भी प्रकार की यानी गर्म नेचर नहीं है, शीतल नेचर में। मैं धीरे धीरे बोल रही हूँ, अनुभव करते जाओ। योगी के अंग शीतल, अपने संग के रंग में हमारे सारे पाप खलास कर दिए, शीतल पाप कटेश्वर है, जो किए हुए ना इसलिए बाबा ने आज कहा
तो मात पिता बालक तेरे तुम्हारी कृपा ते सुख घनेरे तुम्हारे मनन प्रचिंतन में कोई चिंता फिक्र नहीं है। चिंतन में ले लो राम, चिंता में ही तब मिटेंगी। चिंतन में ले लो राम, कार्य भले करो निश्चिंत रहो ना। पूछताछ काय को करे, बाबा को कराना है तो ऑटोमेटिकली आज दिन तक आप लोगों में 30-40-35 साल से जानते चल, पर भारत में भी थी पुराने पुराने टीचर्स आई थे, 1700 टीचर्स थे, कोई 50 साल के 55 साल से ज्ञान में थे, जानते हैं। परंतु न मुझे स्टूडेंट है न टीचर, न स्टूडेंट है न सेंटर है न जोन है न रीजन है, कुछ नहीं है, फ्री हूं मैं। आप लोग बहुत काम है, अपना जोन संभालना पड़ता है, सेंटर से मुझे कुछ काम है। सदा मुझे फ्री रखा है, जहां बाबा ने रखा है वहां होता है। बहुत आनंद है इसमें, इजी राजयोग मेरे लिए है, तब भी लगता है इजी राजयोग जब बाबा मेरे लिए इजी है। जहां चाहे जो चाहे सो करावे, जो चाहे जो ईश्वर इच्छा, भक्ति में कहते हरि इच्छा, बरादर से सच्चाई और प्रेम की जो आज ही पहला बारी मैंने ध्यान गया। भागीरथ ने गंगा लाई है ज्ञान की, तो इसलिए भागीरथ का गायन बहुत है। जो मैंने आपको बताया है, लोग के घर में बल मंदिर था, मूर्तियां थी, ग्रंथ सब था, पर सामने हाल में भागीरथ का चित्र था, गंगा यहां बह रही है। थोड़ा सा बाबा मस्तक को देखो, आनंद लो ना। मेरे मस्तक कैसा है, वो ऐसा है जब तुम अपने जैसा नहीं बनाता है तो छोड़ता नहीं है। भगवान का परिचय लेना हो तो बताती हूँ, पीछे पड़ता है, पर किसके पीछे पड़ेगा, सच्ची सज्जनी। सगाई करते ही उसकी याद रहती है, पर शादी के बाद भी भूल जाए तो अपने पुराने बाल बच्चे याद आए तो वो कर्मंधन कोई खींचता हो तो बाप क्या करे। रोज बोली में भगंती वालों को याद ज्यादा करता है, इनमें से कोई न जाए, जो गए है उसकी बात सुनाता है। भूल जाओ ना बाबा, भूल जाओ ना, पर नहीं देखा है ना, अच्छा अच्छा कहते कहते। पर मैं ये बाबा सुनती हूँ ना, फिर मैं पिता व्रत सती व्रत में रहूंगी जरूर,
¿De quién es ella? Pitavirta me hai. Supud banna hai. Supud wo sabud dikhae. Supud. Sindhi mein likhenge na supud sabud. नुक्तों की बरोदर होता है सपूत वो है जो सबूत देवे बाबा ने कहा बच्चे ने माना बाबा बच्चा कहते हैं हाँ जी बाबा कहते हैं मैं तुम्हारे साथ हूँ सुर प्यार से बाबा बाबा कुछ कहे ना ऐसी शिकल किया नहीं बहुत मजा आया है मैं कहती हूं फिर वहां भी जब बड़ी सभा लगती है यहां सुंदर सब जहां जय सुंदर सभा तो फिर कहीं भी नहीं है जैसे बाबा का साक्षात्कार होता है बाबा हर आत्मा का कल्याण करने के लिए वंडरफुल है बाबा कहते भारत को स्वर्ग बनाता हूं पर विश्व की सब आत्माओं से चुन करके उनको अपने साथी बनाता हूं ताकि सारी विश्व स्वर्ग बन जाए फिर भारत ही बनेगा आधा कल्प नरक कैसे बना है वो तो जानते हो अच्छा पांच विकार होने से मायावी दुनिया में फंसा करके मजबूर बना दिया मजबूर मजदूरों का काम है मजदूर रो रहे में था मजदूर बना दिया भाभी याद दिलाता है तुम मास्टर हो मालिक हो ये सबको देख खुश हो जाओ एक एक प्रभु का प्यारा है सबसे न्यारा है तो एक जैसे नहीं हो सकते ये भेंट करना भूल है परंतु पर हर एक न्यारा और बाबा का प्यारा है वो जी चाहता है न्यारे रहे पाठ भी जो कल था वो आज नहीं है न्यारा है ड्रामा है ना तो चिंतन में ड्रामा की और बाबा की नॉलेज ने तब भी बुद्धि में घर कर लिया है बैठ दिया है जब मंथन वही चलता है चिंतन में है रचता रचना की नॉलेज प्रैक्टिकल मैं बताती हूं रचता की नॉलेज को शुरू करो क्यों है कैसा है कैसे बाबा के तन में आता है क्या करता है
मैंने देखा है, बताती हूँ कैसा है, कैसा है। बाबा के चार पोज है, कल याद नहीं अब काम से थी, अहमदाबाद में थी, कुछ बहन आकर बैठ गई, एक बहन सामने छोटी सी थी, टांग टांग पर चकर बैठी थी, सब बहनों वो बड़ी प्यारी वंडरफुल लगती थी, तो मैंने पहले उसको मुस्कुराया, ऐसी बैठक है बाबा को अंतिम घड़ी तक टांग टांग पर चपर चढ़ा करके तपस्या करता देखा। दूसरा पोज, हम सब बच्चों को ऐसा बना करके एक ऐसा ऐसे हाथ नहीं किया है, गुरुजादा जी पहले बहुत दृष्टि देते हैं प्रयासे हैं, अभी हम उनसे ऐसी करते हो ऐसे करो ना, कभी जब ऐसे करता है बाबा किस करने भी रह नहीं सकता, किस किस को कौन करता है। कभी किसमिस नहीं खानी चाहिए, घर में बैठे हैं ना, ये जो आनंद लेने वाले हैं ना, उसको कोई भी देह मान की भूत आता नहीं है, किसको भगवान मेरे को किस करे, मैं उसको करूं। अब लोग देखते हो जब बाबा मिलता है छिपके छिपके थोड़े समय फायदा ले लेते हैं, रुआन्यता ईश्वर सुनने में सच्चाई में कोई डर नहीं है, कोई डर नहीं है, सबको अच्छा लगता है। कभी ये नहीं समझे किसको अच्छा नहीं लगता क्यों अच्छा नहीं, और जो मेरे का भाग्य नहीं होगा तो हम क्या कह सकते। कभी भी बाबा की कोई बात को ये अच्छा नहीं लगता है, अपमान तीसरा पोज, हाथ पीछे खड़ा है, मैं कुछ नहीं करता, चौथा पोज लेटा हुआ है, विचार समर्थन कर रहा है, विचार पोज को सामने जैसे चार धाम है अनुभव करो, तपस्या का पोज, हमको गले लगा के अपना बनाया है, इतना करते
मैं कुछ नहीं करता, तो क्या क्या करता? लेटा हुआ है, ऐसे नहीं बैठेगा कभी बाबा, यहाँ है नहीं। ऐसे प्यारे बाबा को आप पता नहीं सब, कल से लेकर तिलंका में लेकर घूमा है, पर बाबा को इस पोस्ट में देखा है? पोस्ट निकाला फोटो बाबा का, फिर कितना फोटो निकाला, तो कैमरा लेगा ये कैमरा तो न मेरे हाथ में कलम है न कैमरा है। आप सब बंद क्या है, कलम की जरूरत कैमरा नेचुरल। बाबा का नजरों में जो हमारी नजर ऐसी हो, जो मेरी नजरों में जो होगा ना वो औरों को वो दिखाई पड़ता है, नजर से छिपता नहीं है। सारे शरीर में हाथ पांव कोई आत्माएं ऐसी होती है, बिचा जा ऐसे न हाथ चलता है न पांव चलता है, पर दृष्टि अच्छी ले रही है। एक हमारे पास बहन है कुमारी, उम्र तो अभी 40 साल से ऊपर हो गई है, जन्म से ही ऐसी है, न हाथ में कुछ ले सकती है न पांव चलाती है, व्हीलचेयर पर आप ही चलाती है। हमारी बीना की बहन है, पर इतनी भाग्यशाली है जब से उसने जन्म लिया है, तो उसकी ग्रैंड मदर उसका ही कहते हैं इसके भाग्य हम खा रहे हैं। माँ भी है, ग्रैंड मदर भी है, दो बहनें भी है, भाई नहीं है। अभी तक ग्रैंड मदर काम करती है मिठाई बनाने का, कोई कमी नहीं है, इसके भाग्य खा रहे हैं। जब मिलेंगी ना उन जैसा कोई नहीं मुस्कुराता है। ताकि अबू में भी घर बना दिया है, जब चाहे तब अबू में रहे, जब चाहे बॉम्बे में रहे। ये है कर्म, किसके इतने बलवान है उसके सदके कई सुखी है। तो कर्म बड़े बलवान है, बाबा सर्वशक्तिवान है, याद रखो। अमृत वेले से लेकर के इतनी नबुद्धि है ना, तो मनन चिंतन सुनाया मंथन ऐसा करो मक्खन भी मिले छाछ भी मिले। किसको मंथन करना नहीं आता तो न रहता मक्खन न रहता छाछ। पहले कराची में मक्खन निकालना सिखाया बाबा ने। हमारी आनंदी बहन सुबह को सवेरे इतना मक्खन निकाल में देती थी, बाबा कहता था थोड़ा थोड़ा मक्खन सुबह सबको खिलाओ, बीमारों को खिलाओ, पर रोज नहीं खिलाना आदत न पड़ जाए। बाबा के ट्रेडिशन से 3 दिन खिलाओ 5 दिन खिलाओ। और दिन में छाछ
कार्य व्यवहार करते शीतल ऐसा मंथन करने वाले शीतल रह करके सर्व शक्तिवान से शक्ति लेने वाले बच्चे बाप सम्मान बनने के लिए उसी धुन में रहते हैं। मुझे इसके सम्मान नहीं है, ठीक है, कोई भी पोजीशन नहीं चाहिए न पैसा चाहिए। ज्ञान मार्ग में तो फ्री हो गए, न पैसा न पोजीशन, तो दिमाग ठंडा है, सुबह सरल है, सहज योगी है, न अधीन है किसके, न किसको अधीन बना के रखा है। मैं मर जाऊं तो कहां से खाएंगा, मैं मर जाऊं। बाबा ने प्रैक्टिकल अपना मिसाल दिखाया, कहेंगे ये शब्द है ही नहीं, अव्यक्त हुआ। अव्यक्त होकर के SCMI संभाल कर रहा है, वंडरफुल करा रहा है। किसी को ये वासना नहीं है, फीलिंग नहीं है, हमने साकार को नहीं देखा। ऐसी पालना साकार में होते ऐसे की जो अव्यक्त होकर के कर रहा है। पर कहते मैं नहीं करता हूं, कराने में होशियार है, कराने में होशियार है, ये सब काम बैठे हो। करा करके उनका भाग्य बना रहा है। भगवान को ये होशियार है बहुत, भगवान किसका भाग्य बनाने होशियार है। भाग्य कैसे बना, एक त्याग से भाग्य, फिर कर्म से भाग्य। त्याग नहीं है, भले कर्म करता है, खुशी में भाग्यवान हूं ये नहीं हो सकता। बीच में तपस्या, निश्चय बुद्धि। ओके, अभी दो बिंदी लग गई, 8 को 2 बिंदी लग गई, तो आंख ऐसे भी करती हूँ ऐसे। ओके, वंडरफुल। ये प्लान बनाओ तो मेरे प्लान में तो बनाने की बाबा ने मना किया, क्यों तू बनाती हो, जो ड्रामा प्लान है उसे तो चल। मुझे ये सुपन भी नहीं था फिर मैं यहाँ आऊंगी। ध्वन साहब बहन कहती है ये नहीं बोलो, नहीं बोलो ना, ये रियलिटी करने में इशारा ने सुना, मेरा नाम नहीं लो, नाराज हो जाती है, मेरा नाम क्यों लेती है। ठीक है, बाबा का सदा राजी रहो, खुश रहो, राजी रहो। अच्छा भाई, नहीं 8:01 हो गया, गीत बजाओ।